पहले आप ये आवाज सुन लें। ये थी टैप्टों की आवाज। हम इसे कैसे ठीक करेंगे, आए। सबसे पहले आपने ये प्लग वाली कैप उतार लेनी होती है, फिर ये प्लग को लूज करना होता है, ये फिर रॉड निकाल लेते हैं। अक्सर लोगों की चूड़ी खराब हो जाती है, ये पाने के साथ कर लें। अगर हाथ की मदद से खोल लें तो वो तो बहुत बेहतर होता है। पाने के अंदर राड लगा के खोलना ये नुकसान है। प्लग खोल के एक से दो बार किक्के मारें। किक्के मारने का क्या मकसद होता है, इंजन में जो जली हुई गैसें होती हैं वो सारी बाहर आ जाती हैं। फिर आप टैपट करते हैं तो साउंड एक्यूरेट हो जाता है, टैपट लूज नहीं होते। अक्सर होता है कि टैपट टाइट भी हो जाते हैं, जब इसके अंदर गैसें हैं फिर टैपट टाइट भी हो जाते हैं। अगर इस तरीके से आप करेंगे तो कभी नहीं मार खाएंगे, आप खुद भी टैपट कर सकते हैं। उसके बाद आपने इसका गियर लीवर जो है ये खोल लेना है 10 mm टी रॉड की मदद के साथ। ये बोल्ट बाहर आ गया, ये गियर वाला लीवर बाहर आ गया। इसके साथ ही बोल्ट लगा दो कि ये घूमे ना। ये एक पेज जो ऊपर है ये लगा नहीं हुआ, वो बाद में देखेंगे उसका क्या करना है। ये एक है, ये दो है, ये दो पेज इस तरीके से मैग्नेट कवर के खोलने होते तो तीन है, पता नहीं वो स्लिप है या क्या है, वो बाद में देख लेंगे। ये मैग्नेट टापा मैग्नेट कवर जो है वो बाहर आ गया। उसके बाद आपने 17 mm रिंग पाने की मदद के साथ दोनों टैपट कवर जो हैं वो खोल लेने होते हैं इस तरीके से। ये दोनों लूज हो गए हैं, हाथ की मदद के साथ खोला करें, ये बहुत बेहतर होता है। अगर वो कोई चीज़ टाइट हो तो वो चलो बंदा फिर भी गोटी के साथ पाने के साथ खोल लेता है। जहाँ पे ये टी का निशान और ये पल्ले का निशान हो वहाँ पे टैपट आपके मैग्नेट घुमाने से हिलेंगे नहीं, तो वो सही है जगह, वहाँ पे टॉप है। अगर जहाँ पे हिल रहे हैं वहाँ पे टी का निशान करोगे तो वो इन पोजीशन होती है, वहाँ टैपट नहीं सही होते। यहाँ पे टैपट आपके एक्यूरेट होंगे। ये देखें आप, टैपट बहुत ज़्यादा लूज है। ये नीचे वाला भी देखें, ये कितना लूज है। ये 9 mm का रिंग पाना एक टैपट की है। सबसे पहले आपने ये रिंग पाना डाल के ऐसे इसको लूज करना होता है, फिर आपने लूज करके टैपट की घुमा लेनी होती है। ये ऊपर नीचे की प्ले नहीं है, ये ऐसे टैपट एक्यूरेट हो गए। ये नीचे देखो कितनी प्ले आ रही है, ये चेक करो। अब हम आपको बताएंगे आपने टैपट किस तरीके से करनी है। ये देखो, ये ये देखो साइडों पे प्ले आ रही है, ऊपर नीचे वाली ख़त्म मैंने कर दी है। यहाँ पे साउंड एक्यूरेट रहेगा। मौसम के लिहाज से हमें कोई गेज वगैरह की भी ज़रूरत नहीं है, हम अपने तजर्बे से कर रहे हैं। अपना तजर्बा हम आपको दे रहे हैं, इस तरीके से आप कर लें। ये प्ले इसमें साइडों पे होनी चाहिए, बिल्कुल सॉफ्ट होनी चाहिए, ये ज़ोर के साथ नहीं हिलने चाहिए, ये बिल्कुल सॉफ्ट घूमने चाहिए। ये नट चेक करके आपने ये टैपट कवर लगा देना है नीचे वाला, हाथ की मदद के साथ आपने टाइट करना है जितना हो सके। उसके बाद ये आपने ऊपर वाला टैपट कवर लगा देना है, ये भी हाथ की मदद के साथ जितना लगा सकते हैं लगाएं। फिर ये 17 mm रिंग पाने की मदद से इसे टाइट कर लें इस तरीके से। जब आपने प्लग खोला है तो प्लग को सान की ब्रश की मदद के साथ साफ भी कर लें, ये तरीका सही है। देखिए प्लग साफ हो गया है, इसमें एयर गन भी मार दी है, जो थोड़ा बहुत कचरा होता है वो निकल गया। आया कस्टमर टैपट करवाने हैं, प्लग को भी साफ कर दिया करें और इस तरीके हाथ की मदद के साथ प्लग को लगाया करें। जो हेड होता है उसकी चूड़ी होती है सिल्वर की, प्लग होता है लोहे का। पानी के अंदर रख के लगाओगे तो चूड़ी उल्टी लग जाती है। जोर जब लगाते हैं बच्चे हेल्पर तो उन्हें पता नहीं चलता कम लग रहा है कि ज़्यादा लग रहा है,
फिर हेड की चूड़ी खराब हो जाती है, फिर जाओ खरादिया से बुश लगवाओ, टाइम ज़ाया करो। टाइम से बचने की वजह से आपको ये गाइडलाइन कर देते हैं कि आप कहीं पे मार ना खाओ। ये गोटी है इसकी 16 mm की। ये आपने गोटी की मदद से उतना घुमाना है जितना आपके हाथ से घूमे। ये इसकी टी है, ये डाल के दाबकर भी आपने टाइट कर लेना है। उसके बाद आपने इसका मैग्नेट कवर लगा लेना है। ये इसका बोल्ट जो है ये स्लिप है, ये खरादिया से बुश लगेगा। ये 3 पेच होते हैं, ये आपने इस तरीके से लगा लेने होते हैं। 8 mm टी हैंडल की मदद के साथ आपने इसे टाइट करना होता है, ये इस तरीके के साथ। ये उसके बाद आपने ये गेयर लीवर लगा लेना है। ये ये बिल्कुल स्ट्रेट है, ये ठीक है। ये आपने पेच लगाना है, पेच उधर लगाना है जहाँ हाथ से लग रहा हो। ये आप चेक किया करें। 10 mm टी हैंडल की मदद के साथ आपने इसे टाइट कर देना होता है इस तरीके से। ये लें, ये टाइट हो गया। इसके टैपट करने से इसका साउंड एक्यूरेट हो गया। ये आप खुद भी कर सकते हैं। अभी हम आपको साउंड सुनाते हैं इसका, स्टार्ट करते हैं। See you next time.